ये आईएमसी कंपनी की श्री तुलसी है। इसके बहुत अद्भुत फायदे हैं। कम से कम 200 बीमारियों को ख़त्म करती है। तुलसी संसार की एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। इसमें 5 तुलसियों का मिश्रण होता है, जैसे श्याम तुलसी हो गई, विष्णु तुलसी हो गई, राम तुलसी हो गई, नींबू तुलसी और वन तुलसी। श्री तुलसी ये किस किस चीज़ों में फायदा करती है, तो ये इंडिकेशन क्या है इसके? एंटी बैक्टीरियल है, एंटी माइक्रोबियल है, एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी कफ, कोल्ड एंड फीवर और वेस्ट वाटर प्यूरीफायर है। केवल आपको 2 ड्रॉप्स पानी में डालकर सेवन करना है सुबह शाम। इसके बहुत फ़ायदे हैं तुलसी के। ये इम्यूनिटी को बढ़ाती है। इम्यूनिटी